ये रोना धोना या मजनू होना यूं ही नहीं था कि इसके पीछे भी एक लंबी कहानी है जो नहीं बतानी। वो जा चुकी है पर उसके वादों का मान आप भी रखा हुआ है। तमाम राजों की राजदारी रखी हुई है। मैं उसके चाहत जताने वाले हर एक नाटक को जानकर भी सुकून में था। मैं ख़ुद को पागल बना के खुश था कि शायद इसको भी इश्क होगा। वो बोलती थी कि यार सबसे ज़्यादा मुझको अज़ीज़ हो तुम, तो मैं भी अपने अज़ीज़ होने पे फ़ख्र करता। मुझे तो ये इल्म ही नहीं था कि मेरी तरह के काफ़ी हज़रात उसकी जानिब से अपने अपने अज़ीज़ होने पे खुशगुमा थे। पता चला तो मैं इतनी शिद्दत से टूटा बिखरा कि मेरे अंदर ही मर गई वो। मैं उसका चिल्हम मनाने सहरा की जानिब आया। मैं इतना रोया कि मेरे रोने से थल के टीलों की खुश्कियाँ भी नमी में बदलीं। ये मेरी चीखों पुकार सुनकर हज़ारों पंछी उड़ान करते हुए गिरे थे। वहाँ पे मौजूद कई वैशी भी मेरी वहशत से डर गए थे, सो मर गए थे। मेरा मोहब्बत या फिर हवस का तो कोई रिश्ता नहीं था उससे। कई दफ़ा मेरे पास थी पर उसे इबादत समझ के देखा। हर एक मुलाकात ऐसा समझे मिराज रखी। मैं इश्क वाला था इसलिए मैंने उसके बुरके की लाज रखी। वाह जी वाह, माशाल्लाह। ये बर्बरियत की इंतहा है कि मेरे जज्बात जानकर भी वो मेरे मरने की मुंतज़िर थी। ये मेरी ज़िंदगी भी उसकी खुशियों से अहम कब थी। तबाह बर्बाद होके देखा तो एक ही रास्ता बचा हुआ था। मैं उसी रास्ते पे चल पड़ा था। मैं अपने सारे रकीब सीने लगा के रोया और उनसे बोला कि यार उसका ख्याल रखना कि वो मोहब्बत से डर ना जाए। वो हर किसी पे ही मर रही है, कहीं वो सचमुच मर ना जाए।